सिरप आप यहाँ पे देख सकते हैं। एम्ब्रोडिल प्लेन सिरप में आपको एमरॉक्सल हाइड्रोक्लोराइड सिरप हो जाता है, जो कि आपके ड्राई कफ के लिए बहुत अच्छा सिरप है। अगर आपका ड्राई कफ है, पुराने खांसी है, 2-4 मंथ पुराने खांसी है, उस खांसी से आप बहुत ओनली फॉर खांस रहे, कफ वगैरह नहीं आ रहा है और खांसने के साथ कभी कभी आपको गले में और गर्दन में खराश का भी समस्या का सामना करना पड़ रहा है, तो आपको उस स्थिति में एम्ब्रोडिल प्लेन सिरप बहुत अच्छा वर्क करेगा। जो मैं यहाँ पे देख सकते हैं हाइड्रोक्लोराइड 30 mg मिल जाता है, जो कि इसके कंपोजिशन के हिसाब से आपका जो ये दिक्कत है बेहद हद तक ठीक हो जाएगा। आप इसको जरूर ट्राई कर सकते हैं। अगर आपका पुराना खांसी है तो आप कम से कम 2 फाइल इसको यूज कर सकते हैं। पैक में आता है, जिसको मैन्युफैक्चर अरिस्टो कंपनी करती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इसका भी दाम 100 ml का पैक का दाम 90 रुपीज होता है, जो कि किसी मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है। आप वहां से लेकर इसको यूज कर सकते हैं। जो सबसे आखिरी दवा है जिसका नाम है एम्ब्रोडिल एलेक्स सिरप में आपको लिवोसल्बोटामोल, एमरॉक्सल हाइड्रोक्लोराइड एंड गेनफेनाइज एक्सपेक्टोरेंट सिरप हो जाता है। ये दवा का काम है कि अगर आपके खांसी के साथ बार बार दम फुल्ली हो जा रहा है, गर्दन में खराश हो जा रहा है, प्लस में आप ज्यादा खांस रहे तो आपको सीना वगैरह में भी दर्द हो रहा है, उसमें इस दवा का बहुत बेहतरीन रिजल्ट होता है। आपको ये यूज कर सकते हैं। एम्ब्रोडिल एलेक्स सिरप बता दे तो आपको लेवोसल्बोटामोल 1 mg, एमरॉक्सल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg, गेल्फेनाइज 50 mg मिल जाता है, जो कि इसको सेम कंपनी अरिस्टो मैन्युफैक्चर करती है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसका भी सेम 100 ml का पैक में आता है, जिसका एमआरपी आपको ओनली फॉर 99 रुपीज, जो कि किसी मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है। आप वहां से लेकर इसको यूज कर सकते हैं और अपने खांसी जैसे दमपुल्ली से बिल्कुल छुटकारा पा सकते हैं। आपको इस चारों दवा के बारे में हमने